हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट जनरल डिसीज में। आज हम बात करेंगे किस प्रकार की खांसी में कौन सा सिरप इस्तेमाल करके खांसी को ठीक किया जाए। कफ सिरप को लेकर जितने भी डाउट्स हैं सब इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे, इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहें जिससे वीडियो में बताई गई संपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिल सके। और उससे पहले चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे हेल्थ से रिलेटेड ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को पहले से मिल जाए। तो चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। तो जब भी हमें या हमारे परिवार में किसी को खांसी होती है तो हम मेडिकल स्टोर पर जाते हैं और कफ सिरप जो खांसी में पीने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसको लेकर घर आ जाते हैं। परंतु बहुत बार ऐसा होता है कि सिरप को पीने के बाद भी खांसी में आराम नहीं होता है। तो इसका कारण है कि खांसी के अलग अलग प्रकार के कफ सिरप जो अलग अलग प्रकार की खांसी में प्रयोग किए जाते हैं और जो डॉक्टर है वो अलग अलग दवा देते हैं जो खांसी को पहचान कर उसी प्रकार की खांसी का सिरप देते हैं। अब सवाल ये उठता है कि खांसी कितने प्रकार की होती है। तो खांसी मुख्यतः दो प्रकार की होती है। पहली ड्राई कफ जिसको हम सूखी खांसी भी बोलते हैं तथा दूसरी वेट कफ जिसको मलगमयुक्त खांसी भी बोला जाता है। और इनके अलावा भी कुछ अन्य प्रकार की खांसियां भी होती हैं जैसे बोपिंग कफ, बार्किंग कफ, बर्निंग कफ इत्यादि, जिन्हें डॉक्टर पहचान के इनके अकॉर्डिंग दवा देते हैं जिससे ये खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। अब बात कर लेते हैं किस प्रकार की खांसी में कौन सी दवा दी जाती है। तो यदि किसी व्यक्ति को ड्राई कफ है तो उसमें मुख्यतः कॉमन कॉम्बिनेशन में एंटी टिश्यू एजेंट तथा कफ सुप्रीसेंट ये दोनों ही देते हैं जिसमें डेक्सामेथासोन वाले कफ सिरप आते हैं। यह ड्राई कफ में बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है और आप जब भी ड्राई कफ के लिए कोई सिरप खरीदोगे तो उसमें आपको डेक्सामेथासोन जरूर मिलेगा और उस ब्रांड नेम के साथ में आपको डी लिखा हुआ दिखाई देगा जैसे ग्रीनटस डीएस या फिर टोसिस डीएमआर। इन दोनों ही कफ सिरप में जो डी लिखा हुआ है वो डेक्सामेथासोन बताने के लिए है और डेक्सामेथासोन के अलावा इस सिरप में जो दवा ऐड की जाती है वो एंटी एलर्जिक या फिर एंटी टिशोइक एजेंट होती है जैसे क्लोरोफेनामिन मैलिएट। जो मैंने आपको ये दो ब्रांड नेम बताए हैं इन दोनों ही ब्रांड नेम में यह सेम कॉम्बिनेशन पाया जाता है जिन्हें डॉक्टर ड्राई कफ के लिए एडवाइज करते हैं। अब बात कर लेते हैं ड्राई कफ सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में। तो इनके साइड इफेक्ट में एब्डोमिनल अपसेट, पेट दर्द और नींद आना आदि सामान्य दुष्प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं वेट कफ में कौन से सिरप यूज किए जाते हैं। तो उसमें मुख्यतः कॉम्बिनेशन में म्यूकोलाइट एजेंट, एस्पेक्टोरेंट तथा ब्रोंकियोडायलेटर दिए जाते हैं जैसे ग्लिंटस बीएम सिरप। इसका जो कॉम्बिनेशन है उसमें टर्बोटालिन तथा ब्रोमहेक्सिन है। जो ब्रोमहेक्सिन है वो म्यूकोलाइट एजेंट है तथा जो टर्बोटालिन है वह ब्रोंकोडायलेटर है। और दूसरे एग्जाम्पल में एमोलाइट एस सिरप है जिसमें साल्बुटामोल तथा एम्ब्रोक्सोल होता है जो म्यूकोलाइट एजेंट तथा ब्रोंकोडायलेटर की तरह काम करते हैं। वेट कफ के लिए बहुत से अलग अलग कॉम्बिनेशन के सिरप अवेलेबल हैं। इसमें और भी कॉम्बिनेशन होते हैं
जैसे ग्लिंटर सिरप, जिसमें डेक्सामेथासोन, क्लोरोफेनामिन मैलिएट, गॉइफेंसिन तथा अमोनियम क्लोराइड होता है। ये ज़्यादातर एलर्जी के साथ होने वाले बैड कफ में यूज किया जाता है। ग्लिंटस के अलावा कोफमैक्स सिरप है, जो इसका ही एक सब्स्टिट्यूट होता है, और कोफमैक में भी सेम कॉम्बिनेशन होता है जो एलर्जी तथा बैड कफ में यूज किया जाता है। अब बात कर लेते हैं बैड कफ में यूज किए जाने वाले सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में। तो इनके साइड इफेक्ट में हाथ पैरों में कंपन, हार्ट बीट का बढ़ जाना, मांसपेशियों में ऐंठन तथा सिर दर्द इत्यादि कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इन सिरप की डोज के बारे में। तो इनकी डोज में आप अडल्ट में 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार यूज कर सकते हैं, या फिर डॉक्टर पेशेंट के रोगानुसार आवश्यकता पड़ने पर अपने हिसाब से भी इन सिरप का यूज कर सकते हैं। और ड्यूरेशन थेरेपी में इनको 3 से 5 दिन कंटिन्यू देना होता है, मतलब कि 3 से 5 दिन तक इस सिरप को लगातार इस्तेमाल किया जा सकता है। और अब बात कर लेते हैं कैसे पहचाने कि किस प्रकार की खांसी है। तो मैंने ड्राई कफ तथा बैड कफ दो मुख्य प्रकार बताए थे। बैड कफ के बारे में बात करें तो बैड कफ को सामान्य बलगम युक्त खांसी या फिर चेस्ट कफ भी कहा जाता है। इस समय व्यक्ति के चेस्ट में जकड़न हो जाती है तथा खांसी करते हुए चेस्ट से आवाज सी आती है, और जब खांसी करते हैं तो उसके गले में चिपचिप से पदार्थ की फीलिंग आती है, तो उसे हम बैड कफ कहते हैं। और यह बैड कफ फ्लू के साथ में अधिकतर देखा गया है। और ड्राई कफ के बारे में बात करें तो इसमें व्यक्ति को चेस्ट में ना तो जकड़न होती है, और जब खांसी करता है तो बिल्कुल सूखी खांसी आती है और गले में खराश होने लगती है। और यह खांसी ज़्यादातर गले में एलर्जी होने की वजह से होती है, या कई बार लंग्स में हुए इन्फ्लामेशन, सूजन की वजह से हो जाती है। यह जो सूखापन है ज़्यादातर स्मोकिंग करने से आता है, इसलिए धूम्रपान करने वाले व्यक्ति को आपने बार बार खांसते हुए देखा होगा। बहुत ही सूखी खांसी होती है। इसके अलावा कई बार लंग्स में कोई इन्फ्लामेशन हो जाती है, जो कि किसी बैक्टीरिया या फिर वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है। तब भी जो खांसी होती है वह सूखी खांसी होती है। तो इस तरह आप इस सूखी खांसी को पहचान सकते हैं। कफ सिरप के बारे में यही कुछ ज़्यादातर डाउट्स देखने को मिलते हैं, जिनके बारे में मैंने इस वीडियो में बताया है। इनके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। आई होप आपको टॉपिक पसंद आया हो। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हेल्थ से रिलेटेड ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को पहले से मिल जाए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हेल्थ से रिलेटेड ऐसे ही नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।